उस दिन समय रुक गया था, हवा ने चलना भूल लिया था, आकाश ने बोलना छोड़ दिया था और अग्नि के बीच एक प्रेम कहानी जल रही थी। सती जल रही थी और शिव बस देख रहे थे। ना कोई चीख, ना कोई क्रोध, ना कोई प्रतिशोध, बस ऐसा मौन जिससे कांप रहा था पूरा ब्रह्मांड रोज। ये प्रेम था पर संसार जैसा नहीं, ये आत्मा का रिश्ता था जहां मिलना भी पीरा और बिछड़ना भी सही। ये कहानी सिर्फ प्रेम की नहीं, ये कहानी पूरी सृष्टि की है। शिव बिना शक्ति शून्य है, शक्ति बिना शिव अधूरी सी है। दक्ष के यज्ञ में जल गई बेटी, पर नहीं जला वो बंधन जो युगों से लिखा गया था मिट्टी में, नहीं आत्मा के स्पंदन में। शिव ने उठाया सती का शरीर और चल पड़े बिना दिशा के। उनके साथ चलता था दुख और कांप रहा था काल भी उनके पीछे पीछे। जहां जहां महादेव गए धरती हिलती चली गई, समय अपनी चाल भूल गया, दिशाएं भी सिर झुकाती चली गई। ये प्रेम कमजोर नहीं था, ये प्रेम इतना गहरा था कि सृष्टि का संतुलन उसके भार से बिखर रहा था। तब विष्णु ने देखा अब और नहीं हो सकता, शक्ति का शरीर टूट सकता है पर शिव का दुख नहीं टूट सकता। सुदर्शन चला और देह के टुकड़े गिरे धरती पर, शक्ति पीठ बने पर शिव फिर भी ना संभले। आंखों में शून्य और हृदय में सिर्फ एक नाम, कैलाश पर बैठ गए महादेव, तोड़कर संसार के हर काम। तप में लीन हो गए जैसे जगत था ही नहीं, न सृष्टि न विनाश, न कल न आज न कहीं। कैलाश के हर कण में सन्नाटा बोलने लगा था, शिव के हर ध्यान में सती का नाम गूंजने लगा था। पर उधर अंधकार से एक नया काल उठा, असुरों की वंशाली में एक नाम लिखा गया। तारकासुर सिर्फ राक्षस नहीं, वह शिव के शून्य का प्रतीक था, शक्ति के बिना बिखरती सृष्टि का जीवित प्रमाण था। कठोर तप किया उसने, देवताओं के सिंहासन हिले, ब्रह्मा स्वयं प्रकट हुए वर मांगने को बोले। बोला तारकासुर मुझे बस एक वर चाहिए, मेरी मृत्यु केवल शिव के पुत्र से हो, बस यही चाहिए। क्षण भर रुके ब्रह्मा पर नियति रुकी नहीं, तथास्तु बोला गया और सृष्टि पलट गई वहीं। तारकासुर हंस रहा था, उसे सब जात था, शिव तप में लीन है, पुत्र का मार्ग अधूरा था। फिर तीनों लोक चले, आश्रम चले, यज्ञ चले, स्वर्ग भी कांप उठा जब उसके चरण चले। इंद्र का मुकुट कांपने लगा, देवता ब्रह्मा के द्वार आए, बोले यदि महादेव न जागे तो सब मिट जाएगा। ब्रह्मा ने शांत स्वर में कहा केवल एक ही उपाय है, शक्ति का पुनर्जन्म होगा तभी शिव का पुत्र आएगा। और तब समझ आया ये केवल विवाह नहीं, ये ब्रह्मांड का पुनर्जन्म है, ये दिव्य कहानी है। हिमालय की गोद में एक प्रकाश उतरा था, मौन की गोद में एक मुस्कान ने जन्म लिया था। राजा हिमवान के घर कन्या ने आंख खोली, मानो पूरी सृष्टि ने एक साथ सांस ली। आंखों में करुणा, मुख पर शांति और आत्मा में वही शक्ति जो कभी सती थी। नाम रखा गया पार्वती पर वास्तव में वो स्वयं शक्ति थी। वही आत्मा, वही ऊर्जा नया रूप लेकर धरती पर उतरी थी फिर से। बचपन से पर्वतों से बातें, नदियों में अपने गीत, पत्तों से शिवलिंग मराना, कला सिखाए निद्री दिन। साधु जब शिव का नाम ले पे आते, कमर टूटती थी जैसे तूने जन्मों की स्मृति अंदर नाग उठती थी। न किसी ने सिखाया, न किसी ने बताया, तेरा पार्वती पर हृदय ने शिव को तेले ही अपना बनाया। 4 वर्ष की थी जब नारद मी आए, में भविष्य पूछा, नारद मुस्कुराए,
बोले ये तन्ना तो जी जाएगी रिश्त्या पदीवा जसी नहीं ती सुनहारी यदनन योगी हो वा संसार जैसा नली काका मैं नाना मुख पिया हुए पर नारद भोले शांत वाही ये विवादरी यह सृष्टि थी अमर कहानी उस दिन से बार पे ने अखी मार किचने न महन न सुप न सुरलता सपना गना सिर्फ शिर सिर्फ महादेव सिर्फ वो सुम्य तक पहुंचना जहां से जन्मा हर पे युवा होकर तदा से बोली मोहित गिन है जान भी पर प्रेम यदि संजाह बोलमी में दी शिजरता मान दे छोड़ दिया राजमहल छोड़ दिया वैभव सारा चल परी डार दल्ले शिव का सवारा शंदी तेक पड़ती झारा हवा ने नाम पर हा खूनी पकड़ से फलसी जीवन फिर पट्टों का हाय फिर केवल प्राण भाइयों बना शक्ति जा संसार दंडार घाट करता कैलाश आज मौन नहीं था, कैलाश आज सांस ले रहा था। बर्फ की हर परत के भीतर कोई उत्सव जाग रहा था। युगों बाद शिव के हृदय में शून्य नहीं, संगीत उतर रहा था। आज तप नहीं, आज प्रतीक्षा थी, आज समाधि नहीं, आज बारात की तैयारी थी। न कोई वेश बदलने का भाव, न कोई दिखावे का श्रृंगार, जैसे थे वैसे ही रहना यही था। महादेव का विचार भस्म वही, जटा वही, गले में वही सर्प की माला, पर आज हर कण में कुछ अलग था। आज महादेव मुस्कुरा रहे थे पहली बार। ना बाजे महलों के न स्वर्ण रथों की पंक्ति, या बारात थी उन आत्माओं की जो मृत्यु से आगे चल चुकी थी। भूत प्रेत पिशाच वीर औघड़ और अघोरी, साधु ढोल नहीं डमरू बजे और लय बन गई थी साधु नृत्य में उन्माद, पर आंखों में भक्ति, यह कोई भय का दृश्य नहीं था। शिव की शक्ति न नियम न बंधन न लोक की परिभाषा, यह बारात नहीं यह था वैराग्य का उत्सव और प्रेम का प्रकाशा। नंदी आगे बढ़े जैसे पथ स्वयं झुक गया, शिव बैठे और आकाश भी उनके चरणों में रुक गया। दिशाएं मार्ग बनाती रही, पर्वत प्रणाम करते रहे। आज महादेव विवाह के पथ पर थे और ब्रह्मांड साक्षी बने। उधर हिमालय के राजमहल में अचानक हवा बदल गई, हर दीप की लौ किसी अज्ञात कंपन से थरथरा गई। पार्वती ध्यान में थी पर हृदय मुस्कुरा रहा था, जैसे हर जन्म का इंतजार अब पूर्ण हो रहा था। पर माता मैंने उनकी आंखों में अब भी भय था, लोक का डर, समाज का प्रश्न और एक माँ का असहाय हृदय था। मैंने सपने देखे थे बेटी के लिए राजा सुख स्वर्णिम जीवन, फिर ये शमशान के योग, ये भस्म, ये अनजाना वन, क्या यही है मेरी बेटी का भाग्य। जैसे ही दूर से डमरू की ध्वनि आई, हिमालय का हृदय कांप उठा और धरती से हर गई। न कोई राजसी शंख, न कोई सुसज्जित ध्वज, बस राख की गंध और नृत्य करता हुआ रुद्र का तेज नगर द्वार। पहुंची बारात तो प्रहरी भी स्तब्ध रह गए, स्वप्न था या प्रलय कोई समझ ही न पाए। सत्रियां भय से पीछे हटी, बच्चे माता की ओट में छिप गए। आज प्रेम की बारात आई थी पर लोग भय से सिमट गए। माता मैना ने देखा वह दृश्य और उनके पांव कांप गए। न भोग
ना ऐश्वर्य नवाब में केवल भस्म में लिपटे वर हृदय भर आया, नेत्र भर आए और माता भूमि पर गिर पड़ी। शोर के बीच भी पार्वती का मन शांत था, जैसे सब कुछ पहले से जाना हुआ था। वो उठी मन गति से चली, माता के समीप आई और शीतल स्वर में बोली, माँ जिसे आप देख रही है वो केवल वर नहीं है, वो वही है जिनसे ये सृष्टि चल रही है। जो आपको भस्म दिखती है वो अंत का नहीं, अहंकार के अंत का प्रतीक है। जो आपको वनवासी दिखता है वो संसार से नहीं, माया से परे रहने का प्रमाण है। जिसे आप निर्धन समझती है वो स्वयं काल के स्वामी है, और जिसे आप भय समझती है वो ही तो मेरी शरण है। माता मैना की आंखों से धीरे धीरे भय उतरने लगा, जैसे हृदय पर जमी धुंध अब छंटने लगी। तभी डमरू रुका, नृत्य थमा और एक क्षण में पूरा आकाश स्थिर हो गया, भस्म हट गई। औगड़ वेश शांत हुआ और उसी क्षण महादेव का दिव्य रूप प्रकट हुआ। कुंडल गमक उठे, जटाय प्रकाश बन गई। त्रिलोचन गड़ुलार अनंताइत सौति जलते। माता तू पुजी पुया पे भजी, हर चरणों में शीश झुका दिया। मातून है नवाब आदून दे स्वयं निशु पर दिपाई दिला। बंदी सोची बन विश्वन साक्षी बने, और समस्त सृष्टि आज से बंदी की जहरा बनी। न कोई जन न कोई शब्द न कोई दुकान की भाषा, यह नवाह का जवाब मानो को पहचाना। मैं सात खन मति पाके हुई न साकते रूप पंखने को वो मलम खा जहात पयक सबोत हुआ और रह दिल का हूँ स्पंदन। आज से तीन शक्ति न ये मेरी चेतना हो, न शब्द नहीं तुम्हारी कशा हो। आज से नुपमल दिन में अलग अस्तित्व, आज से सृष्टि धूल के शिप शपति ने नाथ तत्व। मैं क्रमेले अर्यों को अटा पेरा रेत शालन ने कहा चले आज प्रेम नहीं, आज पूर्णता कंधे के हर्ष मन मेरा है। यह बुबा है तेरी ले सुख नहीं का यह पल